अजवाइन, 2 से 4 काली मिर्च, गुड़, अदरक कद्दूकस किया हुआ, तुलसी की पत्ती। काली पड़ गई है, आप फ्रेश ले सकते हैं। ये है छुहारा। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम पानी में डाल देंगे। मैंने पहले ही पानी बॉईल करने रख दिया था। अब एक एक करके हम सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल देंगे। बहुत फ़ायदा करता है कोल्ड कफ में। बच्चों को भी दे सकते हैं आप, बड़ों को भी दे सकते हैं। 2-3 मिनट के लिए बॉईल करेंगे इसको।